हेलो, मैं हूँ डॉक्टर अंकिता सेठी, आपकी दोस्त फ्रॉम होम्यो वर्ल्ड। तो आज हम डिस्कस कर रहे हैं होम्योपैथी रेमेडी फॉर कैटारल हॉर्सीनेस एंड विद स्क्रैपिंग इन थ्रोट। अगर आपके गले में बहुत ज़्यादा दर्द रह रहा है, गले में पेन रह रहा है, आपकी आवाज़ बिल्कुल ख़राब हो रही है ड्यू टू कफ और कैटारल कफ है, आपको बहुत ज़्यादा बलगम बहुत आ रही है आपकी खांसी में, देखें तो रीज़न उसका आप मॉर्निंग में उठते हैं और आपको बहुत ज़्यादा ठंड लगती है, ठंड की वजह से आपका गला चौक हो जाता है, गला ख़राब रहता है, साथ में आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स रह रही हैं, तब आप होम्योपैथी रेमेडी नक्स वोमिका यूज़ कर सकते हैं। नक्स वोमिका मेडिसिन लेने से पेशेंट को इन सिम्टम्स में आराम आता है, उसका जो बलगम जमा हुआ है वो निकल जाता है और पेशेंट रिलीफ महसूस करता है। तो ये थे नक्स वोमिका के कुछ सिम्टम्स। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। धन्यवाद मेरे वीडियोस देखने के लिए और उनको लाइक करने के लिए। थैंक यू।